हेलो गाइस, अगर आप भी है पबजी गेम के बहुत बड़े फैन और अगर आप भी पबजी रिंगटोन एंड पबजी मैसेजेस रखना चाहते हैं तो मैं आपको वो बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम करते हैं हमारे फ़ोन पे कॉल। तो गाइस, अगर आपको भी ये वाली रिंगटोन रखनी है तो प्लीज़ जाओ, इस रिंगटोन की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से डाउनलोड करो। चांदू तेरी जान से आया तो परेशान तू गरेगान तू टिकना असंभव तो सब से लड़ लूंगा, जल्दी से टाल तू ले रनिंग फटाफट उठा ले सटाकर, जितना भी बंदूक मिले भर ले खचाकर, कोई अचानक से प्रकट तेरे सामने तो हाथ में ना कुछ भर दे मुझके घबरा मत सोचा मत अकेले, दोस्तों का साथ से भी खेले सिनातान के लगे लाशों के खेले, अब लगा ले तू नसीब से अजीब से लगा है कोई करीब से बरस से अजीब से परी से खड़े पे फायर कर कूदे। ओके गाइस, तो ये था कॉल रिंगटोन। अब गाइस, अगर आपको कोई मैसेज करे, सिंपली मैसेज करे, कोई भी नोटिफिकेशन आए, वहाँ पर भी अगर आपको कुछ पबजी का रखना है तो उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से डाउनलोड करो और लगा ले अपनी लिंक। जैसे कि मैं मैसेज करता हूँ हाय का। ओके गाइस, इतना ही आएगा। ठीक है गाइस, तो अगर आपको पसंद आया हो हमारा ये तो जाइए नीचे लिंक इन डिस्क्रिप्शन, डाउनलोड कर लीजिए और गाइस आप भी करिए कमाल के अपने फ़ोन को। और गाइस, अगर आप पबजी थीम्स भी रखना चाहते हैं तो गाइस ये देख सकते हैं। सिंपली आपको पबजी थीम के अंदर आना है और सर्च करना है पबजी A11, सॉरी ओनली 11 है, मेरे को दिख ही नहीं रहा है। पबजी 11, अरे कौन सा था यार, वेट। ओके, हाँ याद आया, मेरे फेवरेट्स में पड़ा हुआ है। सॉरी, नेट ही चालू नहीं था तो कहाँ से पता चलेगा। फेवरेट पबजी V10, यस गाइस, सॉरी मैं भूल गया था। आपको सिंपली सर्च करना है पबजी V10 और गाइस देख सकते हैं ये वाले थीम, ये पबजी V10 है ना, ये वाले थीम देख सकते हैं। बहुत ही कमाल के, बहुत ही डांस होते हैं भाई साहब। लोगों को कुछ इस प्रकार का है। अगर आप पीछे ये नहीं चाहते, अपना कोई दूसरा वॉलपेपर्स चाहते हैं तो वो भी सेट कर सकते हैं, देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया है गाइस। ये मैसेज इस प्रकार से नहीं आएंगे, आपने जो लैंग्वेज सेलेक्ट कर रखी है वैसे ही आएंगे। इसमें जो लैंग्वेज है इसी हिसाब से ऐसे मैसेज है, बाकी आपकी जो लैंग्वेज रहेगी वैसे ही आएंगे मैसेज। ऐसे कॉलर डायलर, ये नोटिफिकेशन, टोटल गाइस बहुत बढ़िया है। ये देख सकते हो, मैंने मेरा वॉलपेपर चेंज कर रखा है, मेरे खुद की यही थीम है। तो गाइस, आपने पबजी को अपना बनाना है तो जल्दी से जाइए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूँ मैं न्यू ब्रांड वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।